अलकुम दोस्तों उम्मीद है आप सबके से होंगे आज का जो टॉपिक है वो कैंसर है और वो क्यों मैंने कैंसर आज के हवाले से डिस्कस किया उसकी वजह ये है कि कल एक मुलाकात हुई जिसमें एक शॉर्ट मीटिंग थी क्लोज ग्रुप में और उसमें जो शौकत खानम के चीफ एग्जिव हैं डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब वो अपनी टीम के साथ आए हुए थे छः सात की तरफ से थे और लाहौर चैम्बर की तरफ से सदर साहब और पाँच छः लोग हम थे और हम बात कर रहे थे कि कैंसर इतनी तेज़ी से प्रवलेंट होता जा रहा है कि ऑलमोस्ट हर फैमिली में आपको कहीं कही ना कहीं इसके ट्रेसेस नज़र आते हैं किसी न किसी फॉर्म ऑफ कैंसर के तो इसकी रीजंस क्या हैं और इसके ट्रीटमेंट के लिए जो है क्या हम क्या चीज़ें कर सकते हैं जिससे एक्सेस टू तो पेशेंट को हॉस्पिटल मुमकिन हो सके तो डॉक्टर साहब वेरी फाइन पर्सनैलिटी जो डिज़ीज़ उसके चंद एक गिने चुने लोगों में से हैं पाकिस्तान में और uh, जो है शौकत खान को जिस तरीके से उन्होंने सपोर्ट किया बिल्ड किया और एडमिनिस्ट्रेटिवली जितने अच्छे तरीके से वो कर रहे हैं इज़ एन एग्ज़ाम्पल मैं फैसल साहब को uh, तब से जानता हूँ जब <coughs> वो स्पेशल असटेंट टू प्राइम मिनिस्टर थे और uh, उन्होंने स्ट्रक्चरल चेंजेस करने की कोशिश की थी कि ड्रैप के अंदर जो बेसिक लूप होल्स हैं ड्रैप एक्ट के अंदर उसको चेंज करने के लिए उन्होंने एक नया एक्ट लाने की कोशिश की तो मुझे लगा ही इज़ द वन हु वर्क ऑन रूट कॉज ऑफ द प्रॉब्लम कि हमें देखना है कि वो क्यों रहा है तो उनसे मेरी एक्सपेक्टेशन यहाँ भी यही थी कि कैंसर जाहिर है हम उसको ट्रीटमेंट के लिए तो काम कर ही रहे होते हैं लेकिन क्या हम उसकी रूट कॉज पर भी जा रहे हैं एक जर्नलाइज अंडरस्टैंडिंग सभी इसको ब्लेम कर देते हैं कि जी कैंसर uh, जो है वो लाइफ स्टाइल चेंजेस की वजह से हो रहा है या डाइट्री पैटर्न हमारे खराब हो गए लेकिन क्या हम पिन पॉइंट कर सकते हैं कि जी क्या खराबी हो रही है तो आई एम नॉट श्योर कि एलोपैथिक इसके लिए सर्टन है कि नहीं है जर्नली जब आप गूगल करते हैं तो कहते हैं इट्स अ प्रॉबेबल कॉज लेकिन तब में तो बहुत वीक होंगे हम पीछे रह गए आर की वजह से और कई और रीजनस की वजह से ठीक है कुछ इन्फ्लुएंसर्स की वजह से लेकिन इस सब के बावजूद जो, जो टिबी प्रिंसिपल्स हैं दे आर वेरी सर्टन कि हमें ये हमें वो ये यकीन दिलाते हैं हमें ये श्योरली बाय प्रिंसिपल ये बताते हैं कि कैंसर की रीजन जो है वो क्या है और जब आपके पास किसी चीज़ की रीज़न पता चलती है तभी आप उसकी प्रिवेंशन और ऑफ कोर्स उसका इलाज सही तरीके से कर सकते हैं वरना फायर फाइटिंग तो होती ही रहती है आप सिम्टम्स को ट्रीट करते रहें ब्लेटलेट बढ़ाते रहें कैंसर सेल्स को किल करते रहें मगर उस तरह आप परमानेंटली उसका हल कर नहीं सकेंगे और ना आप उसके पीछे से जो पेशेंट का फ्लो चलता आ रहा है उसको रोक सकेंगे तो आज का टॉपिक मुझे लगा कि हमें कैंसर के ऊपर क्यों बात करनी चाहिए जो तो डॉक्टर साहब ने हमें बताया वो बड़ी गॉरफायर किस्म की नंबर्स थे उन्होंने बताया कि पाकिस्तान के अंदर एक लाख अस्सी हज़ार पेशेंट जो हैं, वो आइडेंटिफाई होते हैं और इसमें से कोई पचास हज़ार के करीब हैं जो शौक थानों को अप्रोच करते हैं और उसमें से शौकत खानम जो है अभी बारह से तेरह हज़ार पेशेंट्स को एंटरटेन कर पाती है उनको ट्रीटमेंट दे पाती है जबकि बाकी जो लोग हैं उनका क्या हाल होता होगा आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि। तो इसका मतलब ये है कि हमारे पास कैपेसिटी नहीं है टू तो हैंडल कैंसर पेशेंट्स और जिस तरीके से आप पिछले कई सालों के नंबर देख लीजिए वो तो बढ़ता जा रहा है तो आप अगर एज्यूम करें कि अगले दस साल या बीस साल के बाद क्या होगा हम बात करते हैं कैंसर की रीजंस की तरफ के कैंसर क्यों होता है उसके लिए मैं आपको छोटा सा एक बात मैं एक पॉइंट पे बात करूँगा एक कैंसर की रीज़न के ऊपर और उस रीजन को आप कैसे अवॉइड कर सकते हैं दो साल पहले हम लोग कोई विद यूनिवर्सिटी एक पब्लिक सेक्टर की यूनिवर्सिटी के साथ जिनका जो इंस्टीट्यूट ऑफ फार्मास्यूटिकल साइंसिस है उनके साथ हमने प्लान की एक स्टडी कि जो यूरिक एसिड है बाय द वे यूरिक एसिड भी सर जैसे ब्लड कैंसर होता है उनके प्राइमरी मार्कस के अंदर होता है कि यूरिक एसिड बहुत हाई साइड पे चला जाता है तो हमने वहाँ जो जो डीन है डायरेक्टर है सॉरी फार्मेसी डिपार्टमेंट के डॉक्टर दाहिर साहब उनके साथ हमने ये लाइजन डेवलप किया हमने उनसे कहा कि हम आपको अख़ुवत की जितनी डिस्पेंसरीज़ हैं अख़ुवत की डिस्पेंसरीज़ के ऊपर पेशेंट्स को इन्वोल किया गया हमने उनको अपनी टीम इंगेज करके दी साथ मेडिसिन दी और उसके बाद दायर साहब यानी फार्मेसी डिपार्टमेंट से जो एम के बच्चे थे उन्होंने उसको सुपरवाइज़ किया और फाइनली वो तो सब्सटेंशियल पेशेंट का डेटा ना सिर्फ सबमिट हुआ बल्कि उसके बाद उनकी स्टडी जो है वो रिपोर्ट एक मरतब की गई अच्छा हमने जब वो ये प्रो की स्टडी के ऊपर काम कर रहे थे तो इसकी एक सैमनी मरतब की क्योंकि वो वैटरी यूनिवर्सिटी है और उसके अंदर ह्यूमंस का ये फार्मेसी डिपार्टमेंट है तो जब हम ने उनको अपना तारुफ़ करवाया उस सेवनी के अंदर तो उसमें वाइस चांसलर साहब भी थे तो बाद में डॉक्टर ताहिर साहब ने मुझे बुलाया उन्होंने कहा कि जी बीसी साहब ने ये कहा है कि आप इनके साथ ह्यूमंस की स्टडीज़ कर रहे हैं लेकिन प्रायमरली तो हम वैटरी यूनिवर्सिटी हैं हमारे पास और जो वेटरी के सेक्शंस भी हैं तो उन्होंने कहा आप इनको प्रोजेक्ट्स दीजिए और जो फाइनली उनके साथ डिस्कशन करके जो हमारे पास दो प्रोजेक्ट्स आइडेंटिफाई हुए उसमें एक था चिकन और उन्होंने ये बताया कि हमारी जो उनके साथ लर्निंग हुई सारी वो ये थी कि जो पोल्ट्री है उसको ग्रोथ के लिए जो ग्रोथ हम उन जिनको हम ए कहते हैं यानी एंटीबायोटिक ग्रोथ प्रमोटर्स अगर ये पूरी लाइफ यानी एक दिन के चूजे से लेकर जब आप 27 या 30 डेज तक चूज़े को पालते हैं बड़ा करते हैं गुम करते हैं और उसको एक ख़ास वजन पे सवा किलो तक लेके आना है तो उस पूरी इस पूरे साइकिल के अंदर जो चिकन है उसको ए जी यानी एंटीबायोटिक ग्रोथ प्रमोटर्स दिए जाते हैं अब दुनिया के अंदर इसको अवॉइड किया जा रहा है कि दिस इज़ वन ऑफ द कॉज जिससे खुदाना खास तक कैंसर डेवलप होता है अच्छा पाकिस्तान के अंदर जब मैंने उनसे कहा कि जी हमारा प्रोजेक्ट क्या है तो उन्होंने कहा कि जी क्या हर्बल में हम इसका कोई मुतपादल ले सकते हैं कि अगर ए जी पीज बंद कर दिए जाएँ तो उसकी जगह क्या ये जो आ, कोई हर्बल मेडिसन ऐसी हो सकती है जो कि ग्रोथ नेचुरली ग्रोथ प्रमोट करें और मुर्गी का वजन जो है वो कुछ सवा किलो डेढ़ किलो तक चला जाए मैंने कहा कि जी भाई क्यों ये आप क्यों एक्सपेक्ट करते हैं मतलब ए जी पीज बंद करते हैं अगर वो यानी तो हार्मफुल है तो, तो उन्होंने कहा कि जी ये क्योंकि दो साल पुरानी बात है दो ढाई साल पुरानी तो उन्होंने कहा कि बात यह और उस वक्त मुर्गी का रेट था कोई तीन सौ रुपये के करीब तीन सौ से नीचे रहता था उन्होंने कहा कि जी अगर हम इस वक्त ए जी पीज़ बंद कर देंगे तो ये सवा किलो अचीव नहीं होगा और इकनॉमिक्स ये बताती है कि फिर रेट जो है मुर्गी का वो 800-900 रुपए किलो चला जाएगा जो कि आज वैसे ही चला गया तो इसलिए हम इस वक्त इसको अवॉइड नहीं कर सकते इट्स अ नोन फैक्ट मगर इसको बंद करना मुमकिन नहीं है क्योंकि आपकी प्रोटीन की, की रिक्वायरमेंट पूरी नहीं होंगी वैसे तो, तो वही ही है स्टार्टेड वर्किंग लेकिन उसके लिए जब हमने ये सारी चीज़ पढ़ी तो समझ में ये आई कि जैसे आप के नॉलेज में नहीं होगा जनरल व्यूअर्स को शायद आइडिया हो या ना हो कि जो ड्रग्स होती हैं एलोपैथिक उनकी एक हार्फ लाइफ होती है फॉर एग्ज़ाम्पल आपने आज एंटीबायोटिक अगर खाई तो इसका मतलब ये है कि अगले दिन उसका कुछ पार्ट फ्लश होना है कुछ पार्ट आपकी बॉडी के अंदर रिटेन करना है इसलिए कहा जाता है कि आपने फॉर एग्जांपल अगर तीन दिन का या सात दिन का एंटीबायोटिक कोर्स किया तो उसके बाद आप उसका एक सीरियस कैप लेना है ताकि आपकी बॉडी से वो चीज़ें फ्लश हो जाए अब मुर्गियों के केस में ये नहीं हो रहा मुर्गियों के केस में ये हो रहा है कि जब आप उनको एंटीबायोटिक दे रहे हैं तो फर्स्ट डे से लेके वो हाफ लाइफ फ्लश नहीं हो रही वो उसके अंदर एकट होता जा रहा है और जिस वक्त जो चिकन आप और हम खा रहे हैं रूटीन में किसी भी रेस्टोरेंट पे जाकर उसके अंदर ये एंटीबायोटिक्स जो है भरपूर मेदार के अंदर मौजूद है अच्छा अब आप मैं आपको दूसरे एंगल से बता दूँ मुझे ये बताइए कि जब आप कोई एक कोई भी पेशेंट से ले, ले और उनको आप दस दिन के लिए एंटीबायोटिक दें और आप उनके एल एफ्टीज करवा दें तो वो डिस्टर्ब आएंगे आप किसी भी पेशेंट को कोई पाँच छः दिन सात दिन के लिए पैनाडॉल दीजिए और उसके बाद कहिए कि आप इनके ना लिवर के टेस्ट करवा लें तो ऑफ़कोर्स जो उनके एल एफ्टीज़ है बोल रही जाएगी अच्छा वहाँ तो क्योंकि आप ह्यूमन हैं आपका बॉडी वेट फ़र्क है आपका बी एम आई प्रमोशनेटली आपकी हाइट के रिस्पेक्टिव फ़र्क है तो आपकी टॉलरेंस से बहुत फ़र्क है लेकिन मुर्गी जो कि भी जुबान है वो बता तो नहीं सकती अगर आप उसकी केमिस्ट्री चेक करेंगे तो अगेन आ, वो डिटेरेट हो रही होगी और वो उसी तरह की जो डिटेरिएटेड या डिटेरिंग स्टेज के अंदर जो चिकन है उसको जब आप इस्तेमाल करते हैं तो अगेन उसके कॉन्सिक्वेंसेस हमारे पास आते हैं जो कि अब जैसे ग्लम्स में आपको सुनने को मिल रहा है कि जी मुर्गी जो है उसकी वजह से ये एक फैक्टर है लेकिन क्वेश्चन अगेन ये है कि क्या वो मुर्गी या वो चिकन जो कि नेचुरल इन्वामेंट में पल रही है बड़ी हो रही है या देसी मुर्गी है क्या उसकी वजह से भी हो रहा है उसकी वजह से तो नहीं हो रहा तो ये ए जी पी एक फैक्टर है जिसकी वजह से ये जो है इस तरह की बीमारियाँ हमारे यहाँ रही अच्छा अब एक थोड़ा सा दी पर्सपेक्टिव भी हमें हम करें क्या अच्छा हमारे पास तो यही चिकन अवेलेबल है अगर हम मैसेज की बात करें तो देखिए मैं हमेशा एक चीज़ कहता होता हूँ कि कई दफ़ा ये ज़रूर होता है कि हमें अच्छा हेल्दी लाइफ स्टाइल अडॉप्ट करना चाहिए हमें ख़ुराक में हमारी चॉइस बेटर होनी चाहिए ताकि हम उस नुकसान से बच सकें जो कि खुदा ना खास्ता कभी होने की मतलब है या हो सकता है लेकिन दूसरी तरफ गिवन सकम में आप कुछ और चीज़ें अडॉप्ट कर सकते हैं फॉर एग्ज़ाम्पल जिस अभी ए जी पी से हम बात करें तो आप एक काम अगर अगर आप चिकन नहीं छोड़ सकते और ये पता कि नहीं छोड़ सकते तो कम अज़ कम एक काम आप कर सकते हैं कि आप अपनी बॉडी को एक ख़ास फ्रिक्वेंसी के तहत फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप बहुत ज़्यादा खा रहे हैं तो कोशिश करें कि हफ्ते में एक दफ़ा आप लिवर को डिटॉक्स कर लें उसने कई तरीक़े हैं अच्छा हम जैसे मुझे अगर एग्ज़ाम्पल दे कोई एक डेढ़ महीने के बाद मैं बहुत ज़्यादा नहीं खाता मगर हफ्ते में तीन चार तक अगर मैं खाता हूँ तो उसके साथ हम ये काम करते हैं कि मैं जैसे अपने लिए लिएफ्रो की टैबलेट्स जो है यानी लिवर को डिटॉक्स करने की कोई भी आप ऐसी दवा जो है उसको इस्तेमाल कर लीजिए तो अल्लाह ताला ने इंसान के जिसम के अंदर जो जैसे हम इसको अज़ायर ऐसा कहते हैं तीन अवगत जो हैं जिसमें एक ब्रेन है एक लिवर है और एक हार्ट है इसको डिटॉक्स आपको करते रहना चाहिए अभी क्योंकि हम ए जी पीज और लेवर की बात करें तो जिन लोगों को बहुत ज़्यादा ग़ुस्सा आता होगा ठीक है ये जहन में रखिए कि वो लेवर की बहन है की और कहीं ना कहीं लोग उस सर्टन टाइम के ऊपर डिटॉक्स करने की ज़रूरत है और इसी को हम फर्दर पर कैंसर के साथ भी को रिलेट करते हैं और कोशिश तो कीजिए कि अपने आप को हेल्थी लाइफ स्टाइल के अंदर लेके आइए अगर आपके अंदर बहुत इब्तई स्टेज में कोई ऐसे सिम्टम्स हैं तो कोशिश कीजिए कि उसी स्टेज पे अपने आप को डिटॉक्स कीजिए एक्सरसाइज uh, कीजिए उससे भी आपकी बॉडी जो है वो फ्लैश आउट करती है टॉक्सन को अगर किसी वजह से आप एक्सरसाइज और uh, जो नेचुरल बेस डिटॉक्स के नहीं कर सकते तो कोई हर्बल मेडिसिन ऐसी ले लीजिए जो कि आपके गट के अलावा आपके लिवर को भी क्लीन करे तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह जो सर्टेन फॉर्म्स ऑफ कैंसर है उनको आप अवॉइड कर सकते हैं आई एम ग्रेटफुल फॉर लिसनि